तो पुरुलिया से आज हम जा रहे हैं डायरेक्ट झारसुगुड़ा जंक्शन में। वहाँ हमारा झारसुगुड़ा रेल यार्ड में न्यू लाइन का काम शुरू होगा। तो 60 घंटे की खूबसूरत सफ़र के बाद हम आज पहुँच चुके हैं झारसुगुड़ा जंक्शन में। स्टेशन में उतरने के बाद हमें हमारा रास्ता पैदल ही तय करना पड़ा है। अभी हम जाएंगे हमारे रूम। ये देख सकते हैं आप, ये हमारा रूम है। यहाँ पे रेलवे का सारा सिस्टम रहता है। तो रूम के पहुँचने के बाद ही बारिश शुरू होगा बहुत ज़ोर से। बारिश में हमारे रूम का हालत देखिए क्या हो गया है यहाँ पे। फिर सारे स्टाफ लोग मिलके खाना खा के आज रेस्ट करेंगे थोड़ा। कल से हमारा काम चालू हो जाएगा। तो मिलते हैं कल के न्यू मिनी ब्लॉग में।